5 वर्ष बालक रूप महादेव कहीं शिव को नेबाक पड़ा बाल्य रूप कौन कहे पुराण। सनातन धर्मर पूजा पद्धति पुराण एवं आध्यात्मिक चेतना एते विस्तृत एवं गूढ़ जे गोटे कथा अन्य एक कथा ठारू संपूर्ण भिन्न। जेमिति कि किछि पौराणिक मान्यता अनुसार भैरव अवतार को ब्रह्मा प्रतीक बोली कहा जाए, किंतु रुद्राष्टाध्यायी तथा भैरव तंत्र अनुसार भैरव को भगवान शिव अंश बोली कहा जाइछि। रुद्रायमल तंत्र पुस्तिकार अष्ट भैरव विषय सविशेष तथ्य दिया काल भैरव एवं बटुक भैरव पूजा पद्धति विषय एथिरे अधिक गुरुत्व दियाजिबार देखा जाए। तेबे आज आमे आपनकु जो भैरव अवतार विषय कहबाकु जाउछु से हेले बटुक भैरव। बटुकर अर्थ हेउछि बालक एवं भैरव शब्दर अर्थ हेउछि भयभीत करिबा बा डराइबा। पौराणिक मान्यता अनुसार भगवान शिवंक ही उत्पत्ति पछरे एक कहानी रही। पुराण अनुसार आपद नामक एक राक्षस घोर तपस्या करी अजय एवं अभय वर प्राप्त करने सह तार बध केवल 5 वर्षर बालकर हाथ में हेब बोली वर प्राप्त करिथिला। बालक व्यतीत आउ काहारी हाथ में मध्य राक्षसर मृत्यु संभव नथिला। वरदान प्राप्त करिवा परे राक्षस आपद चारिआडे हाहाकार सृष्टि कला। मनुष्य देवता जीवजगत समस्त मनरे भय जात कराइला। निज शक्तिर एते दुरुपयोग कला जे समस्त जीवमंडल राक्षसर अत्याचार रे असहनीय पीड़ार सम्मुखीन हेले। आपद राक्षस को जीवन मारिया पाई देवता उपाय पांचिले एवं संहारकर्ता पाखकु साहाय्य पाई चलीगले। देवाधिदेव महादेव चिंतन मंथन परे तांका शरीररू एक तेज प्रकाश बाहरिला, जोंथिरु 5 वर्षीय बालक बटुक भैरव उत्पत्ति हेला। भोलानाथ बाल्य रूप को देखि सबु देवता आचंबित हेले एवं तांको आशीर्वाद देले। यापरे बटुक भैरव को अजय वर प्रदान करागला। निज तेजरे से राक्षसर बध कले, जहापरे तांको आपद द्वारक बटुक भैरव भावरे पूजा करागला। आपद राक्षसर बध करी से समस्त संसारर उद्धार करथिले। सेही दिन ठारू बटुक भैरव पूजारे मान्यता रही जे जदि भक्तिर सहित महादेव ही 5 वर्षीय बालक रूप को पूजा करा जाए, तेबे प्रभु बटुक भैरव भक्तंक जीवन में आसुथिबा समस्त समस्यार निवारण करते। नील तथा कला रंगर शरीर, 3 आखि, कानरे कुंडल, दिव्यमणि सुशोभित, 4 भुज, गोटे हाथ में त्रिशूल, गोटे डंबरू, गोटे खपुरी एवं अन्यटी गदा धरी शांत मुखरे छिड़ा होइतिबार देखा जाते बटुक भैरव। मान्यता रही कि सूर्यदेव बार अर्थात रविवार रे भगवान बटुक साधना करने द्वारा साधकों को बल, बुद्धि, विद्या, मान सम्मान आदि प्राप्त होता है। ज्योतिष शास्त्र अनुसार राहु-केतु संबंधी समस्या को दूर करने बटुक भैरव साधना अत्यंत फलप्रद। यह व्यतीत अत्यंत शांत वातावरण जोठिक लोकों जीवा आसिबा बहुत कम थिबो, सेही स्थान रे बटुक भैरव साधना करने द्वारा विशेष लाभ प्राप्त होता है। ब्यूरो रिपोर्ट, कनक डिजिटल।